Yes, today I will revise our chapter, that is electoral politics. This chapter is related with the elections, meaning, types, features, and how elections are conducted in India. So first of all, the meaning of election. It is a process through which people can elect their representatives. These representatives are answerable to the people, and people can change these representatives in the next election. So this is the definition of election. And free and fair election is the first condition of any democratic country. Kisi bhi country ko agar democratic government jo hai wo set up karna hai to free and fair elections ka conduct karwana bahut zaruri hota hai. So there are basically three types of elections like in India: general elections, midterm elections, and by election. General elections means elections conducted after 5 years. Like in our country, elections of Lok Sabha, elections in the states, legislative assemblies, these are conducted after 5 years. The representatives of Lok Sabha or Rajya Sabha, they are called members of parliament, and the representatives elected at the state level, they are called members of legislative assembly, means MLA, means MPs are the members of parliament. These are elected for 5 years, and MLAs are the members of state legislative assembly. These are also elected for 5 years. The term is 5 years. So these are called general elections. Second is mid-term elections. Mid-term elections are conducted when Lok Sabha is dissolved before the expiry. Expiry means 5 years. अगर लोकसभा 5 years से पहले dissolve हो जाती है, ठीक है, तो ऐसे में कंट्री में फिर से इलेक्शंस करवाए जाते हैं. इन इलेक्शंस को क्या कहा जाता है? मिड टर्म इलेक्शन. यानी कि 5 years की टर्म खत्म होने से पहले ही कंट्री में फिर से जब इलेक्शंस करवाए गए, इनको कहा जाता है मिड टर्म इलेक्शन. देन थर्ड इज बाय इलेक्शन. बाय इलेक्शन तब करवाए जाते हैं जब किसी पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी. कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब क्या होता है? इलेक्टोरल एरिया. जैसे जलंधर इज अ कॉन्स्टिट्यूएंसी. किसी पर्टिकुलर इलेक्टोरल एरिया या कॉन्स्टिट्यूएंसी से किसी पर्सन एमपी या एमएलए की डेथ हो जाती है, या फिर वो अपनी पोस्ट को प्रॉपरली जो है वो नहीं जो है वो प्रॉपर संभाल पाते, तो उनको रिजाइन करना पड़ता है. तो उनकी पर्टिकुलर पोस्ट को फिल करने के लिए उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में सिर्फ इलेक्शंस करवाए जाते हैं, उनको कहा जाता है बाय इलेक्शन. मींस और उनकी फिर टर्म 5 years नहीं होगी, उनकी टर्म उनकी लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली के साथ ही होगी. सपोज लोकसभा की टर्म 5 years की थी, 4 years के बाद किसी एमपी या एमएलए की डेथ हो जाती है, तो उस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में सिर्फ इलेक्शंस करवाए जाएंगे. अब जो नए एमपी और एमएलए बनेंगे ना बेटा, तो वो उनकी टर्म 5 years नहीं होगी, उनकी टर्म उनकी पार्टी यानी कि जो लोकसभा या जो उनकी लेजिस्लेटिव असेंबली की टोटल टर्म है ना, उतनी ही टर्म होगी. जब पूरी लोकसभा या लेजिस्लेटिव असेंबली के 5 years कंप्लीट हो जाएंगे, तो उस एरिया में फिर से इलेक्शंस करवाए जाएंगे. इसका ये मतलब होता है बाय इलेक्शन. क्लियर? देन फीचर्स ऑफ इलेक्शंस. हमारी कंट्री में इलेक्शंस के फीचर्स क्या है? There are number of features. Universal adult franchise, UAF. Universal का मतलब होता है acceptable to all. Adult का मतलब होता है citizen above the age of 18 years. Franchise का मतलब होता है right to vote. It means in our country, in elections, universal adult franchise is given. All are equal. All are given right to vote, irrespective of caste, color, gender, and religion. यानी कि वोटिंग राइट्स आर गिवन टू ऑल. किसी भी साथ रिच और पुअर या कास्ट या कम्युनिटी के बेसिस के ऊपर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया गया, ठीक है. देन सेकंड इज सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी.
means, what is the meaning of constituency? Constituency means electoral area, like Jalandhar is electoral area. In elections, from each constituency, only one representative will be elected as a winner. Suppose in any constituency, 20 or 25 leaders or contestants are there. Out of all, one will be declared as a winner. ठीक है, हर सिंगल मेंबर का मतलब होता है कि हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में सिर्फ एक ही विनर होगा. जब भी आप वोटिंग देने के लिए कभी भी जाओगे ना बेटा, जब आपकी एज 18 हो जाएगी तब आप वोटिंग के लिए जाओगे, ईवीएम पे आप देखोगे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स आर देयर, मे बी 20-25, बट आउट ऑफ ऑल यू हैव टू वोट ओनली फॉर वन एंड वन विल डिक्लेयर एज अ विनर, सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी. ठीक है, देन नेक्स्ट इज सीक्रेट बैलेट. Secret ballot means only the person knows, or citizen, only the voter knows to whom they are giving their votes. Yani ki secret ballot ka matlab hota hai ki hamari country mein jab bhi hum right to vote use karte hain, only we know. Hum jante hain ki humne kisko vote kiya hai. Theek hai, yani ki aapka jo vote hai wo aapka secret hai. बाहर जाकर आप किसी मर्जी को कुछ भी कहो कि हमने इस पार्टी को वोट दिया, इस लीडर को वोट दिया, लेकिन ओनली द वोटर नोज टू हिम और हर दे हैव गिवन देयर वोट. ठीक है बेटा, देन नेक्स्ट इज कोड ऑफ कंडक्ट. इन आवर कंट्री द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ कंडक्टिंग इलेक्शंस are given to election commission, and during elections election commission they gave guidelines to the people, to the party members, to the politicians, and these guidelines are called code of conduct, means some rules and regulations, some norms which have to be followed by all the leaders, by all the party members during the elections. Yani ki hamari country mein elections ke time period mein पॉलिटिकल पार्टीज के मेंबर्स को, लीडर्स को कुछ नॉर्म्स, रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं. इनको क्या कहा जाता है? कोड ऑफ कंडक्ट. देन सम सीट्स आर आल्सो रिजर्व. सम सीट्स आर आल्सो रिजर्व इन द इलेक्शंस इन आवर कंट्री, लाइक 84 फॉर एससी कैंडिडेट्स and 47 for SC. SC means scheduled caste and ST means scheduled tribe, means in our country during elections some seats are reserved for SC and ST candidates also, even some seats are also reserved for women candidates. Clear? Next is election petition. Next feature is election petition. Petition means written request, means during elections if any person or any voter he found the booth capturing or rigging or large scale malpractices were seen, if he or she have some kind of evidences, unke paas koi evidences hain to unke basis ke upar they can file their complaint in the form of petition. Isko kaha jata hai election petition. और उसकी इस एप्लीकेशन या पिटीशन की रिक्वेस्ट पे इलेक्शन कमीशन दे वेरीफाई द प्रॉपर जो भी इंसिडेंट हुआ है, और अगर किसी पर्टिकुलर एरिया में बूथ कैप्चरिंग पाई जाती है तो उस पर्टिकुलर एरिया के इलेक्शंस को कैंसिल भी करवा दिया जाता है और इन एरियाज में फिर बाय इलेक्शन करवाए जाएंगे, उस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में फिर से इलेक्शन करवाए जाएंगे अगर इलेक्शन पिटीशन का रिजल्ट जो है वो उसके अकॉर्डिंग आता है जो उस पर्सन ने एविडेंसेस दिए हैं. ठीक है, नेक्स्ट इज इलेक्शन कमीशन. मैंने अभी आपको बताया कि हमारी कंट्री में इलेक्शन करवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? इलेक्शन कमीशन. इन आवर कंट्री देयर इज अ प्रोविजन ऑफ इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन, एंड इन दिस कमीशन 3 मेंबर्स आर देयर. वन इज चीफ इलेक्शन कमिश्नर प्लस 2 मेंबर्स, means chief election commissioner is the head of election commission and other 2 members
इनके अलावा इनका प्रॉपर ऑफिस है, इलेक्शन कमीशन का ऑफिस है, दैट इज इन दिल्ली, और दिल्ली से प्रॉपर जो है वो पूरी कंट्री को इलेक्शंस के टाइम में सुपरवाइज किया जाता है। गवर्नमेंट स्टाफ जो है अपॉइंट किया जाता है इलेक्शंस के टाइम पर, ताकि प्रॉपर ड्यूटीज लगाई जाए और इलेक्शंस को किसी भी तरह से जो है वो सक्सेसफुल बनाया जाए। तो इलेक्शन कमीशन, द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इलेक्शन कमीशन इज टू सुपरवाइज एंड टू कंडक्ट फ्री एंड फेयर इलेक्शंस इन आवर कंट्री, ठीक है। देन इसके अलावा हमारी कंट्री में इलेक्शंस के टाइम पीरियड में कुछ टर्म्स जो है वो बहुत फेमस हैं, लाइक मैनिफेस्टो, मैनिफेस्टो इज अ बुकलेट कंटेनिंग पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज। इलेक्शंस के टाइम पीरियड में हर पार्टीज बेटा अपने मैनिफेस्टो जो है वो डिक्लेयर करती हैं बुकलेट की फॉर्म में, पोस्टर्स की फॉर्म में, स्लोगन्स की फॉर्म में, ठीक है। और ये मैनिफेस्टो जो है वो कैंपेनिंग के टाइम पीरियड में, कैंपेनिंग का मतलब होता है कि जब इलेक्शंस का कैंपेन किया जाता है, कैंपेनिंग के टाइम में इन मैनिफेस्टोस को प्रॉपर डिक्लेयर किया जाता है, रैलीज की करवाई जाती हैं जिसमें लोगों को टैगलाइंस, पार्टी का टैगलाइन क्या है, पार्टी का एजेंडा क्या है, वो सारा जो है वो लोगों को बताया जाता है। और इस तरह से इलेक्शंस में वोट बैंक यानी कि लोगों से वोट जो है वो उनसे अपील की जाती है, ठीक है। इसके अलावा सिंबल्स, हमारी कंट्री के इलेक्शंस का मेन फीचर क्या है, सिंबल्स आर प्रोवाइडेड टू ईच एंड एवरी पॉलिटिकल पार्टी। फॉर एग्जाम्पल INC, इंडियन नेशनल कांग्रेस, पाम हैंड, लोटस इज अ सिंबल ऑफ भारतीय जनता पार्टी, ब्रूम इज अ सिंबल ऑफ आम आदमी पार्टी, ठीक है, वेट एंड स्केल इज अ सिंबल ऑफ अकाली दल। वेरियस काइंड ऑफ सिंबल्स हैव बीन प्रोवाइडेड टू पोलिटिकल पार्टीज बाय द इलेक्शन कमीशन। वाई दी सिंबल्स आर गिवन, दी सिंबल्स हेल्प इलिटरेट वोटर्स टू फाइंड आउट द नेम। EVMs, हमारी कंट्री में इलेक्शंस में EVMs जो हैं वो यूज की जाती हैं। व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ EVM? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ठीक है। इन EVMs में ये सिंबल्स, हर एक पार्टी के लीडर का नाम और उनका सिंबल जो है वो गिवन होता है, ताकि जो इलिटरेट लोग हैं अगर उनको नेम नहीं पढ़ना आता वो सिंबल्स देकर पार्टी को वोट कर सकते हैं। व्हाट एंट्री के लिए, यानी कि जब भी इलेक्शंस के लिए वो किसी भी पोलिंग बूथ में जाते हैं उनकी एंट्री के लिए क्या चाहिए, क्या रिक्वायर्ड है, EPIC मींस वोटर कार्ड। तो व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ EPIC? दिस इज इलेक्टोरल फोटो आइडेंटिटी कार्ड, ठीक है। तो हर पर्सन का 18 इयर्स के बाद वोटर कार्ड बनता है, एंड इलेक्शंस के लिए जब भी आप किसी पोलिंग बूथ में जाते हो तो इट इज कंपल्सरी टू ब्रिंग योर वोटर कार्ड, आपकी आइडेंटिटी का ये प्रूफ जो है वो माना जाता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि हमारी कंट्री में ये इलेक्शंस के प्रॉपर जो फीचर्स हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है इलेक्शन प्रोसीजर, जिसमें आपने स्टेप बाय स्टेप बताना है कि हमारी कंट्री में इलेक्शन जो है वो कैसे कंडक्ट करवाए जाते हैं। प्रोसीजर मीन्स How elections are conducted in India? हमारी कंट्री में elections कैसे कंडक्ट करवाए जाते हैं? तो नंबर वन, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि हमारी कंट्री में सबसे पहले अनाउंसमेंट होती है elections, ठीक है, अनाउंसमेंट ऑफ डेट। अगर तो elections लोकसभा के हैं तो लोकसभा के अनाउंसमेंट करवाई जाती है, और अगर elections स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के हैं तो उनकी अनाउंसमेंट करवाई जाती है बाय द इलेक्शन कमीशन। और अनाउंसमेंट के बाद सभी पॉलिटिकल पार्टीज और मेंबर्स जो हैं वो एक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। तो किसी भी कंट्री में इलेक्शंस करवाने के लिए सबसे पहले इलेक्शन कमीशन जो है वो अनाउंसमेंट करते हैं डेट्स की, कि किस डेट को इलेक्शन करवाए जाएंगे और किस डेट तक प्रॉपर जो है वो प्रॉपर प्लान जो है वो सभी पार्टीज को या लोगों को बता दिया जाता है कि कैसे कैसे उन पार्टीज के मेंबर्स ने अपने जो मेंबर्स को अपॉइंट करना है या टिकट देने का जो प्रोसेस होता है वो स्टार्ट हो जाता है। देन सेकंड इज डिवाइडिंग द सीट्स, जिसको कहा जाता है डीलिमिटेशन। फॉर एग्जांपल फॉर द इलेक्शंस ऑफ लोकसभा होल कंट्री इज डिवाइडेड इनटू 543 पार्ट्स एंड फ्रॉम ईच पार्ट One MP will be the winner.
इस तरह से पूरी कंट्री को इलेक्टोरल सीट्स के अकॉर्डिंग डिवाइड कर दिया जाता है, ठीक है, और इस तरह से पूरी कंट्री में इलेक्शंस करवाए जाते हैं। एंड ये भी इलेक्शन कमीशन का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है, टू डिवाइड डिलिमिटेशन ऑफ द सीट्स अकॉर्डिंग टू इलेक्शंस, जो भी उनके कंट्री के इलेक्शंस जो सिस्टम होता है। देन थर्ड इज वोटर लिस्ट, अपडेटिंग द वोटर लिस्ट। लास्ट 5 ईयर्स में वोटर लिस्ट में कई ऐसे भी वोटर्स होंगे, ठीक है, जिनकी डेथ हो गई है, या कोई ऐसे भी वोटर होंगे जो पहले 18 के नहीं थे, अब वो 18 के हो चुके हैं, तो उनका नेम अपडेट करना, दैट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इलेक्शन कमीशन टू अपडेट द वोटर लिस्ट। वोटर लिस्ट को अपडेट किया जाता है, ठीक है। देन नेक्स्ट इज नॉमिनेशन पेपर्स, फाइलिंग ऑफ नॉमिनेशन पेपर। नॉमिनेशन पेपर मीन्स पॉलिटिकल पार्टीज दे गिव्स टिकट टू देयर मेंबर्स, एंड जिन मेंबर्स को टिकट मिलती है उनको एक फॉर्मेलिटी जो है वो कंप्लीट करनी पड़ती है इलेक्शन कमीशन के ऑफिस में जाकर। उनको एक नॉमिनेशन पेपर जो है वो फिल करना पड़ता है, जिसमें अपनी सारी डिटेल जो है वो उसमें लिखते हैं, और इस तरह से वो उनका जो नेम है वो इलेक्शन कमीशन के पास रिकॉर्ड हो जाता है कि दिस मेंबर विल बी इलेक्टेड फ्रॉम दिस पॉलिटिकल पार्टी टू कंटेस्ट द इलेक्शन, ठीक है। देन नेक्स्ट इज केयरफुल एग्जामिनेशन। इसको स्क्रूटनी भी कहा जाता है। केयरफुल एग्जामिनेशन ऑफ दीज नॉमिनेशन पेपर्स बाय द इलेक्शन कमीशन। जो नॉमिनेशन पेपर पार्टी के मेंबर्स फिल करते हैं, इनको प्रॉपरली नॉमिनेशन पेपर्स को चेक किया जाता है कि वेदर द इंफॉर्मेशन गिवन बाय ईच मेंबर इज करेक्ट और नॉट, उनको प्रॉपर वेरीफाई किया जाता है, और इस तरह से पार्टीज के जो नेम है उनको फाइनलाइज किया जाता है। नॉमिनेशन के बाद न्यूज़पेपर में मीडिया के द्वारा लोगों को इन्फॉर्म किया जाता है कि फ्रॉम सो एंड सो पार्टी दिस मेंबर विल बी इलेक्टेड एज द एलिजिबल फॉर कंटेस्टिंग द इलेक्शंस, ठीक है, और उसके बाद स्टार्ट हो जाता है कैंपेन, इलेक्टोरल कैंपेन। इस इलेक्टोरल कैंपेन में रैलीज, ठीक है, देन पोस्टर्स या पैम्फलेट्स या न्यूज़पेपर में जो भी उनकी इन्फॉर्मेशन है, या मीडिया में प्रॉपर जो है वो पार्टी की कन्विंसिंग की जाती है, पार्टी की प्रमोशन की जाती है, लीडर्स या फॉलोअर्स जो हैं एक्टिव हो जाते हैं, और लोगों को वोट बैंक के लिए कन्विंस किया जाता है। और इस तरह से हमारी कंट्री में इलेक्शन कैंपेन के टाइम पीरियड में हर तरफ इलेक्शन जो है उसकी डिस्कशंस, डिबेट जो है वो टेलीविजन में दिखाई जाती हैं, पार्टीज अपना एजेंडा जो है वो लोगों को बताती हैं कि, और उनको उनके प्रॉमिसेस, उनको प्रॉमिसेस जो भी उनके प्रॉमिसेस होते हैं वो प्रॉमिसेस जो है वो लोगों को बताए जाते हैं, और इस तरह से लोगों को कन्विंस किया जाता है। और साथ ही लग जाता है कोड ऑफ कंडक्ट। इट मींस ड्यूरिंग इलेक्शंस ऑल द पीपल इवन पार्टी मेंबर्स और कंटेस्टेंट्स दे हैव टू फॉलो द रूल्स एंड रेगुलेशंस फ्रेम्ड बाय द इलेक्शन कमीशन। और अगर कोई भी पर्सन इस कोड ऑफ कंडक्ट को डिनाई करता है तो उसकी कैंडिडेचर को कैंसिल भी किया जा सकता है, पार्टी के अगेंस्ट किसी तरह से लीगल एक्शन भी लिया जा सकता है, ठीक है। देन इसके बाद 2 डेज के लिए इलेक्टोरल कैंपेन को बंद कर दिया जाता है, जो कि कोड ऑफ कंडक्ट का पार्ट है, ताकि लोगों को सोचने का टाइम दिया जाए कि किस पार्टी को वोट देना चाहते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट आता है वोटिंग, पोलिंग डे और पोलिंग डे, द डे व्हेन पीपल और सिटीजंस दे केम आउट कम आउट फ्रॉम देयर होम्स, एंड वो अलग अलग पोलिंग बूथ में जाते हैं, वहां पर वो अपने फेवरेट जो भी उनके मेंबर्स हैं, कंटेस्टेंट्स हैं, उनको वोटिंग करते हैं ईवीएम्स के द्वारा, और इस तरह से वो पार्टिसिपेट करते हैं इलेक्टोरल प्रोसेस, ठीक है। इसके बाद देन वोटिंग के बाद कुछ दिनों का गैप रखा जाता है, इन ईवीएम्स को प्रॉपरली जो है वो सील कर दिया जाता है अलग ऑफिस में, सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ इनको प्रॉपरली प्रिजर्व किया जाता है, और उसके बाद स्टार्ट होती है काउंटिंग। काउंटिंग का प्रोसेस सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ प्रॉपर मीडिया इसको टेलीकास्ट करता है, आपको पता लगता रहता है साइड बाय साइड, जैसे अपने बिहार के इलेक्शंस में प्रॉपरली देखा होगा कि आपको जो है वो टेलीविजन पे किस पार्टी को कितनी सीट्स मिली हैं वो सारा अपडेट आता रहता है, ठीक है। और डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट, रिजल्ट के बाद जिस पार्टी को मैक्सिमम वोट्स मिले हैं दैट पार्टी इज डिक्लेयर्ड एज अ विनर
और उसके बाद वो पार्टी जो है वो किसी भी तरह से लोगों को थैंक करने के लिए फिर से सेम प्रोसेस, जो लोगों के डोर टू डोर फिर से जाते हैं जिन लोगों ने उनको वोट किया है या नहीं भी किया, ठीक है, थैंक, एक तरह से जैसे हम कहते हैं कि एक तरह से उनको ऑनर देने के लिए, रिस्पेक्ट देने के लिए। देन इसके बाद लास्ट है पेटिशन, इलेक्शन पेटिशन। सपोज इन इलेक्शंस में किसी भी पर्टिकुलर पर्सन को कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी इंसिडेंट या बूथ कैप्चरिंग या माल प्रैक्टिसेस या रिगिंग, किसी भी तरह से अगर कोई भी ऐसा क्ल्यू मिला है जिसके बेसिस के ऊपर उनको लगता है कि जो पर्सन विनर है इस पर्सन ने कुछ मिसयूज किया है, तो वो एक रिटर्न कंप्लेंट के द्वारा इलेक्शन कमीशन के अगेंस्ट अपनी कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं और इलेक्शन कमीशन इसको वेरीफाई करता है। तो इसको कहा जाता है इलेक्शन पेटिशन। और इसके साथ ही हमारा इलेक्टोरल जो प्रोसेस है दैट एंड्स अप, ठीक है। इसके बाद हमारी कंट्री में ये था सारा हमारा जैसे हम कहते हैं कि कंडक्शन कैसे होती है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट इज प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू इलेक्शंस। क्या हमारी कंट्री में प्रॉब्लम्स हैं? यस, मैनी प्रॉब्लम्स। विच प्रॉब्लम्स आर फेस्ड बाय पार्टीज और पीपल और यू कैन से द सिटीजंस ऑफ आर कंट्री इन आर एरिया, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम्स को सबसे पहले आप बताओगे एक्सपेंसिव इलेक्शंस। In our country, elections are very expensive. Campaign, या जैसे हम कहते हैं posters, या rallies, ठीक है? इन rallies में, elections में बहुत ज़्यादा money जो है वो use किया जाता है. And middle class या lower class income group के लिए elections में इतना spend करना, that is not according to their limit. तो हम ये कह सकते हैं कि elections में जो है वो money plays an important role. Money and muscle power. You required मसल मैन और मैन पावर ताकि आपकी कन्विंसिंग जो है वो लार्ज स्केल पे की जाए, पब्लिसिटी जो है वो लार्ज स्केल पे की जाए, ठीक है। देन सेकंड इज मिसयूज ऑफ ऑफिशियल मशीनरी। इलेक्शंस में ऑलरेडी जो पावर में है वो गवर्नमेंट व्हीकल्स, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स या गवर्नमेंट स्टाफ, ठीक है, उनको यूज करते हैं और इस तरह से इलेक्शंस में पार्टी प्रमोशंस के लिए इनको प्रॉपर जो है इनका मिसयूज किया जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए। आप अपनी पॉकेट से, अपने पर्सनल फंड से जो है वो इलेक्शंस में कन्विंसिंग के लिए मनी स्पेंड करो, लेकिन अगर आप गवर्नमेंट मनी को अपने यूज के लिए स्पेंड कर रहे हो तो दैट इज अगेंस्ट। तो ये एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि एक नेगेटिव, एक प्रॉब्लम है हमारी कंट्री में, ठीक है। देन थर्ड इज यूज ऑफ कास्ट एंड रिलीजन। In elections, always the issues of caste and religion are raised. ठीक है, क्योंकि elections में जब भी caste और religion के questions को raise किया जाता है तो ultimately groupism हो जाती है और society में ये एक तरह से elections में बहुत ज़्यादा आगे जाकर ये rights में भी convert हो जाती है, communal rights में convert हो जाता है। तो हमारी country में कई बार elections के time period में caste और religion को जो है वो use किया जाता है। Otherwise election commission ने इसको deny किया है कि किसी भी तरह से religious symbols या रिलीजियस जो भी प्लेसेस हैं, वर्शिप प्लेसेस हैं, उनको इलेक्शंस में यूज नहीं किया जाएगा, बट स्टिल मैनी पीपल दे यूज, वो अभी भी ऐसा करते हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट इज बूथ कैप्चरिंग। बूथ कैप्चरिंग का मतलब होता है जो पोलिंग बूथ है उनको कैप्चर करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ गन पावर या मसल मैन, ऑन द बेसिस ऑफ मनी, यानी कि लोगों को स्ट्रिक्टली हरास किया जाता है किसी पर्टिकुलर पार्टी के अगेंस्ट वोटिंग करने के लिए, और ऐसे में पूरा का पूरा जो बूथ है उसको कंट्रोल कर लिया जाता है, ठीक है। तो कई बार कई स्टेट्स या कई एरियाज में जब ऐसा होता है तो पुलिस भी होती है सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए, लेकिन अगर कुछ भी ऐसा रिकॉर्ड पाया जाता है कि किसी भी पर्टिकुलर एरिया में अगर बूथ कैप्चरिंग होती है तो इलेक्शन कमीशन उस एरिया के इलेक्शन को कैंसिल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारी कंट्री में मेन बेसिकली बूथ कैप्चरिंग की जो रिपोर्ट है वो बहुत कॉमन, ठीक है, पोलिंग बूथ को जो है वो कैप्चर कर लिया जाता है। मिसयूज ऑफ मास मीडिया। इट मींस टेलीविजन, न्यूज़पेपर में पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के ऊपर एलिगेशंस लगाती हैं, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए। उनको सिर्फ अपने पार्टी के एजेंडास बताने चाहिए, किसी और पार्टी की इमेजेस को खराब नहीं करना चाहिए, ठीक है, या फिर रॉन्ग इमेज या किसी भी तरह से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन लोगों को नहीं देनी चाहिए, ठीक है। देन लो वोटिंग।
परसेंटेज इन आवर कंट्री इट कैन बी सीन दैट परसेंटेज इज वेरी लो. वोटिंग परसेंटेज, पोलिंग परसेंटेज, टर्नओवर यानी कि लोगों जो है वो बहुत कम है वोटिंग करने के लिए आते हैं 69%, और बाकी जो है वो वोटिंग करने के लिए नहीं आते क्योंकि उनके लिए वोटिंग डजंट मेक एनी डिफरेंस. उनको ये लगता है कि अगर हम वोट नहीं करेंगे तो एक वोट से कुछ नहीं हो जाएगा. लेकिन ऐसी थिंकिंग नहीं होनी चाहिए. आपको पता है कि वोटिंग राइट्स लेने के लिए बहुत सी कंट्रीज में कितना स्ट्रगल किया. आपने फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ा, आपने रशियन रेवोल्यूशन पढ़ा, आपने हिटलर का चैप्टर पढ़ा जिसमें आपने देखा है कि लोगों को वोटिंग राइट्स के लिए कितना स्ट्रगल करना पड़ा. और अगर आपको वोटिंग राइट मिला है तो उसका यूज जो है वो प्रॉपर करना चाहिए. ठीक है, वोटिंग जो है वो प्रॉपर एक तरह से कंट्री में वोटिंग कंपलसरी होनी चाहिए ताकि सभी लोग वोटिंग करने के लिए आए. इवन अगर आप किसी पर्सन को वोट नहीं भी देना चाहते ना तो ईवीएम पे एक और बटन होता है नॉट इंटरेस्टेड, कि आप ईवीएम पे जितने भी लीडर्स हैं उनके नेम हैं आप किसी को भी वोट नहीं देना चाहते हो तो इट मीन्स आप आए हो लेकिन आपको उनमें से कोई भी लीडर को वोट नहीं देना है तो आप वो बटन भी प्रेस कर सकते हो. लेकिन एटलीस्ट अपनी प्रेजेंस जो है वो शो जरूर करनी चाहिए. ठीक है, इलेक्शन में और क्या प्रॉब्लम आती है? डिले इन इलेक्शन पिटीशन. डिले इन द रिजल्ट ऑफ इलेक्शन और इलेक्टोरल पिटीशन. कई बार जो पर्सन पिटीशन फाइल करते हैं उनको कोई भी कंप्लेंट है उसका रिजल्ट आते आते कई बार 6 months या 1 year लग जाता है जिस पर्सन के अगेंस्ट कंप्लेंट होती है. तब तक वो पर्सन जो है वो अपनी सीट का को मिस यूज भी कर चुका होता है. ठीक है, तो हमारी कंट्री में ये देखा गया है कि बेसिकली जो है वो पिटीशन का रिजल्ट आने में बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है. ठीक है, नो डाउट प्रॉब्लम्स आर देयर बट दीज प्रॉब्लम कैन बी सॉल्व एंड आर सॉल्व आल्सो, किया भी जा सकता है और बहुत सी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया गया बाय इलेक्शन कमीशन. तो इनको हम कह सकते हैं रेमेडीज. आपकी सजेशंस भी कि हाउ यू कैन गिव सजेशंस, आप कैसे सजेशंस दे सकते हो कि जो प्रॉब्लम्स हैं इनको सॉल्व किया जाए. नंबर वन, एंटी डिफेक्शन पॉलिसी. दिस पॉलिसी ऑलरेडी फ्रेम्ड बाय इलेक्शन कमीशन, पास्ड बाय और इंप्लीमेंटेड बाय इलेक्शन कमीशन दैट इन इलेक्शंस पर्सन आफ्टर विनिंग द सीट्स विल नॉट चेंज देयर पार्टी. क्योंकि अगर वो अपनी पार्टी के लिए लॉयल नहीं है तो वो कंट्री के लिए लॉयल कैसे रह सकते हैं. इलेक्शंस में जीत जाने के बाद कोई भी पर्सन जो है वो पार्टी चेंज नहीं करेगा. डिफेक्शन का मतलब होता है पार्टी चेंजिंग. डिफेक्शन का मतलब होता है कि जब कोई पर्सन पार्टी चेंज करता है. एंटी डिफेक्शन, एंटी डिफेक्शन का मतलब होता है कि नाउ द पर्सन विल नॉट बी परमिटेड टू चेंज द पार्टी आफ्टर विनिंग द सीट्स. यानी कि अगर कोई पर्सन एमपी बन जाता है, एमएलए बन जाता है, जीतने के बाद वो फिर अपनी पार्टी चेंज नहीं करेगा क्योंकि लोगों ने हो सकता है पार्टी के नेम पे भी वोट दिया हो उसको. उसके सिंबल को तो दिया ही दिया है, पार्टी के नेम पे वोट दिया है. तो इसका मतलब क्या है कि पर्सन जो है वो जीत जाने के बाद पार्टी चेंज नहीं करेंगे. देन स्टेट फंडिंग. ये सजेशन है, स्टेट फंडिंग शुड बी देयर. जब मैं कहती हूँ शुड बी तो ये एक तरह से सजेशन है. ये सजेशन दे सकते हो आप कि स्टेट फंडिंग शुड बी देयर. स्टेट फंडिंग का मतलब होता है कि मनी और मसल पावर को कंट्रोल करने के लिए जो है वो गवर्नमेंट जो है वो खुद पॉलिटिकल पार्टीज को कुछ फंड प्रोवाइड करे, उसी फंड को ही इलेक्शन कैंपेनिंग में यूज किया जाए और सबको बराबर जो है वो फंडिंग दी जाए ताकि सभी पार्टीज को इक्वल जो है वो अपॉर्चुनिटी मिले मनी जो है वो स्पेंड करने. तो स्टेट ये एक तरह से सजेशन है, ये अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुआ है. ये एंटी डिफेक्शन पॉलिसी इंप्लीमेंट हो चुकी है लेकिन ये सजेशन है कि हम सजेशन दे सकते हैं कि फंडिंग शुड बी फ्रॉम द गवर्नमेंट सो दैट ईच एंड एवरी पॉलिटिकल पार्टी और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट दे गॉट इक्वल अमाउंट ऑफ मनी फॉर देयर कैंपेनिंग और कन्विंसिंग. ठीक है, देन एफिडेविट. This is already done. Affidavit. What is the meaning of affidavit? During elections, all the contestants
they have to fill affidavit in which they show their income, property details, bank accounts, and all the money resources to the election commission. वो इलेक्शन कमीशन को अपनी इनकम के सारे बैंक अकाउंट डिटेल्स जो हैं, प्रॉपर्टी डिटेल्स जो हैं, उसमें बताते हैं. और एक तरह से गवर्नमेंट स्टैम्प पेपर होता है जिसमें वो जो भी डिक्लेयर करते हैं वो प्रॉपर उसको साइन करते हैं और उसको एडमिट करते हैं. और इसकी प्रॉपर वेरिफिकेशन की जाती है ताकि कोई भी पर्सन अपने बारे में रॉन्ग इन्फॉर्मेशन ना दे. एफिडेविट तो ये ऑलरेडी डन है, ये इसलिए ताकि मनी के यूज को काफी. अब जब किसी पर्सन के बैंक अकाउंट डिटेल्स सारा इलेक्शन कमीशन के पास होगा तो जो भी वो खर्च करेंगे वो ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन के पास उसकी रिपोर्टिंग होगी. और इस तरह से बाद में इलेक्शंस के बाद में जब हर पर्सन से बेटा फिर रिकॉर्ड मांगा जाता है कि जीत जाने के बाद एमपीज और एमएलएज ने इलेक्शंस में कितना खर्च किया. ठीक है, बेसिकली 25 लाख फॉर एमपीज इलेक्शन एंड 10 लाख फॉर एमएलएज इलेक्शन. अगर इससे ज्यादा स्पेंड किया है तो उनको 1 वीक के बाद प्रॉपर डिटेल देना पड़ता है इलेक्शन कमीशन को. और अगर सपोज अगर ये मैच नहीं होता तो किसी भी पर्सन के अगेंस्ट इलेक्शन कमीशन एक्शन भी ले सकता है. ठीक है, देन इसके अलावा जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको आप सॉल्यूशन फॉर्म में लिख सकते हो. लाइक उसमें आपने लिखा मिसयूज ऑफ मास मीडिया, तो इसमें आप लिख सकते हो मिनिमाइज द रोल ऑफ मनी एंड मास मीडिया इवन गवर्नमेंट मशीनरी आल्सो. इवन इलेक्शंस में मनी के रोल को रिड्यूस किया जाना चाहिए, मास मीडिया के रोल को काफी हद तक रिड्यूस किया जाए, पार्टीज एक दूसरे पे एलिगेशंस ना लगाएं, रॉन्ग इमेजेस रॉन्ग इंफॉर्मेशन ना प्रोवाइड करें. देन गवर्नमेंट मशीनरी जो है उसको उसके मिसयूज को रोका जाना चाहिए और इसके लिए इलेक्शन कमीशन को स्ट्रॉन्ग मेजर्स लेने चाहिए ताकि कंट्री में पॉलिटिकल पार्टीज किसी भी तरह से जो है वो इनको मिसयूज ना कर सके. देन वोटिंग शुड बी कंपल्सरी, ये अभी तक हुआ नहीं है, ये सजेशन है कि अगर वोटिंग कंपल्सरी होगी ना तो हमारी कंट्री में 100% टर्नओवर होगा. ये एक तरह से सजेशन है. हाउ? ऑलरेडी जिस दिन पोलिंग जो होती है या वोटिंग डे होता है उस दिन गवर्नमेंट हॉलीडे डिक्लेयर होता है. ठीक है, और अगर एक पर्सन जो है वो वोटिंग देने के लिए नहीं जाता इट मींस वो हॉलीडे का यूज नहीं कर रहा. ठीक है, गवर्नमेंट को चाहिए कि वोटिंग शुड बी कंपल्सरी टू ऑल. ठीक है, और इस तरह से अगर लोग सभी लोग वोटिंग करने के लिए जाएंगे तो एटलीस्ट लोग अवेयर होंगे, उनको अपनी पॉलिटिकल सिनेरियो अपने पॉलिटिकल जो है एनवायरमेंट है उसकी प्रॉपर इंफॉर्मेशन होगी और वो पार्टिसिपेट करेंगे जो कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की फर्स्ट एक कंडीशन है. फ्री एंड फेयर इलेक्शन तभी पॉसिबल होते हैं देन ऑल पीपल विल पार्टिसिपेट टूगेदर. देन ओनली फ्यू पीपल विल पार्टिसिपेट देन डेमोक्रेसी कांट बी सक्सेसफुल. ठीक है, देन स्ट्रिक्टली ईवीएम्स शुड बी प्रोटेक्टेड, यानी कि इलेक्शन के टाइम पीरियड में ईवीएम्स को प्रॉपरली प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए ताकि जो भी ईवीएम्स हैं ठीक है उनकी सिक्योरिटी और सेफ्टी जो है उनके साथ किसी भी तरह से कोई भी जो है पॉलिटिकल पार्टी या मेंबर जो है उनको चेंज ना कर सके, डिसीजंस को चेंज ना किया जाए. सो इन दिस वे वी कैन से दैट इन द इलेक्शंस ईच एंड एवरी पर्सन शुड बी गिवन अ प्रॉपर अपॉर्चुनिटी. क्लियर बेटा? देन